हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। आज मैं आपके साथ एक होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ सर्दी, खांसी और ज़ुकाम के लिए। बहुत इजी है ये रेमेडी बनाना और जल्दी से ये होम रेमेडी से सर्दी, खांसी, ज़ुकाम सब चला जाता है। अगर आप बड़े हो, बच्चे हो तो कोई भी आप इसे ट्राई कर सकते हो। इसके लिए मैंने यहाँ पे कड़ी शक्कर लिया हुआ है। कड़ी शक्कर के साथ मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया हुआ है क्योंकि हमें कड़ी शक्कर को मेल्ट करना है। इसके बाद मैंने ऐड किया है एक लवंग और यहाँ पे ऐड किया है थोड़ा सा अदरक कुटी हुई। तो इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। पानी मैंने ज़्यादा नहीं लिया हुआ है, थोड़ा सा ही लिया हुआ है ताकि कड़ी शक्कर को मेल्ट करने के लिए। अब इससे इस तरह से उबाल लेना है जब तक कड़ी शक्कर अच्छे से पिघल ना जाए। और ये अदरक और जो लवंग लिया है इसका अच्छे से फ्लेवर निकलने तक। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हनी। यहाँ पे मैंने हनी ऐड कर दिया है 1 चम्मच और फिर इसे इस तरह से मिक्स करना है और ये ठीक हो जाएगा। तब तक हमें इसे हल्का सा मिक्स करना है। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गया है। अगर आपके पास लेमन जूस है तो इसमें लेमन जूस भी ऐड कर सकते हो। आप इसे बच्चे को, बड़े को, सबको दे सकते हैं। यहाँ पे मैंने रेडी किया हुआ है, इसमें से अदरक और दालचीनी मैंने निकाल लिया हुआ है क्योंकि ये मेरी बेबी को मैं देने जा रही हूँ। छोटी सी बच्ची है तो उसके लिए मैं देने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने ये सब निकाल दिया है। अगर आप बड़े खा रहे हो तो इसमें अदरक, लवंग वो सब साथ में ही खा सकते हैं। अब आप देख सकते हो और ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। बच्चे भी इसे बड़े आराम से खा लेंगे। इसमें आपको 1 दिन में ही आपको फ़र्क पता चलेगा, सर्दी, खांसी सब कम हो जाएगा। प्लीज़ इस होम रेमेडी को ज़रूर ट्राई करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।